स्पेस में खोजी गई कुछ अजीब आवाजें। ये है ब्लैक होल की आवाज। और ये है एक कॉमेट की आवाज जब वो स्पेस में ट्रैवल करता है। और जब दो ब्लैक होल कोलाइड होते हैं तो कुछ ऐसी आवाज आती है। और जुपिटर ग्रह पर जब लाइटनिंग स्ट्राइक होती है तो आवाज कुछ ऐसी आती है। और अब यह है एक न्यूट्रॉन स्टार की आवाज। और अब यह है धरती नामक गोले की आवाज। जरा ध्यान से सुनना।